ये हम लोग रवाना हैं कश्ती के ऊपर। सामने दरिया, ये पानी, सब कश्तियाँ हैं। शिप जा रही है अंदर। इस शिप के ऊपर गाड़ी हम लोग की जा रही है। ये सामने शिप खड़ी हुई है, शिप पे हम लोग ये शिप के ऊपर हम लोग आ चुके हैं गाड़ी के साथ। चलिए याद करेंगे इंशाल्लाह। सफ़र का आगाज़ हो चुका है और बाकी तरफ रवाना है कश्ती।